Welcome to YouTube channel ME Online Technical of India. Welcome to YouTube channel ME Online Technical of India. हेलो दोस्तों, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान है। आज के इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग का रिजल्ट जारी हो गया है। दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि जो भी इस तरह का वीडियो लाऊं सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे। हेलो दोस्तों, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान है। हम चलेंगे अपने क्रोम ब्राउज़र में, सर्च बॉक्स में टाइप करेंगे मी ऑनलाइन टेक्निकल ऑफ इंडिया, ऑनलाइन स्पेस देकर टेक्निकल ऑफ इंडिया। तो गाइस सिंपली आपको जो है सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से गाइस सिंपली आपको जो है स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है और यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है मी ऑनलाइन टेक्निकल ऑफ इंडिया पे क्लिक कर देना है। इसका लिंक यूट्यूब का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, डोंट वेरी अगर आप नहीं पहुंच पा रहे हैं तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है मी ऑनलाइन टेक्निकल ऑफ इंडिया। तो गाइस सिंपली आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है और यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है रिजल्ट। रिजल्ट के नीचे में लिखा हुआ है आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट 2022 पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से गाइस आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है। यहाँ पे आपको जो है डेट ऑफ बर्थ फिल कर लेना है। फिल करने के बाद से लॉगिन पे क्लिक करके आप अपना जो है रिजल्ट चेक कर सकते हो। अगर किसी प्रकार की दिक्कत आ रहा है तो प्लीज़ आप जो है हमें कमेंट करके पूछ सकते हो या आप अपना रिजल्ट भी चेक करा सकते हो।